पीसी बहुत ही अच्छा है। कस्टमर अपना चेहरा रिवील नहीं करना चाहते, इसलिए मैंने नहीं दिखाया इन वीडियो पे। बाकी कस्टमर बहुत ही सेटिस्फाइड है। भैया वो क्वालिटी कैसी लगी? आप खाली ऐसे बोल दो भाई अच्छा है वो। क्वालिटी कैसा लगा? अच्छा लगा आपको? अच्छा लगा। प्राइस वगैरह रीजनेबल है। गाइस एक पीसी रेडी किया है भैया को, बेसिक यूज के लिए चाहिए था। अराउंड 15,000 रुपीज का बजट है। पीसी देख लीजिए बहुत ही प्यारा है। इसमें 4 फैन मिलने वाले हैं, कस्टमर को RGB फैन मिलने वाले हैं। 3 फैन मिला है, यहाँ सामने एक बैक साइड पे मिला हुआ है। i7 का 3rd जनरेशन प्रोसेसर इसमें यूज हुआ है। 16GB की रैम यूज हुई है, 500GB की SSD यूज हुई है और साथ में मदरबोर्ड जेब्रॉनिक्स का यूज हुआ है। ये सारी चीजें आप देख सकते हो अंदर, और 2GB का ग्राफिक्स कार्ड भी डाल दिया। 15,000 रुपए के अंदर ऐसा पीसी बना के दिया है। अगर 10,000 रुपए बजट है आपका, 12,000 रुपए बजट है, नॉर्मल यूज के लिए चाहिए, एक बार विजिट करो अपना कंप्यूटर जयसिंहपुर के अंदर।